जोर से बोलेंगे गंगे मैया की, गंगे मैया की, हिप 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 हिप। तो गाइस ये पहला रैपिड है, फर्स्ट रैपिड है और इस रैपिड का नाम है वेलकम। अभी स्टॉप स्टॉप। ओके नाउ फॉरवर्ड और फॉरवर्ड फास्ट। पैडल करो, आप रुक गए बॉस। चलो चलो। Stop! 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 So how was it? Stop! Stop! Relax. ये छोड़ो, उधर से रोप होल्ड करना है, पैडल मिस हो जाएगा। त्रिपुट साहब इसको छोड़ दो। आपसे ज्यादा उम्मीद थी और आप ही पैडल नहीं कर रहे हो। हाँ चलो कोई नहीं कोई नहीं। हाँ ठीक है। ओके ना फॉरवर्ड ऑल। स्टॉप स्टॉप टीम। बस अपने से आगे वालों को फॉलो करते हुए पैडल करना है। और आउटसाइड बैठेंगे सब लोग, कंफर्ट होकर बैठेंगे।